ये है स्टील ट्रैक। इसका देखो बहुत सुंदर करके हमने हिच बनाया है। ये बहुत नीचे था, पिनों का भी जुगाड़ कर दिया ताकि बोल्टों का जुगाड़ आता। बहुत सुंदर हिच लग रहा है। ये 305 का है जीवो का, इसे तैयार कर रहे हैं। ये भी जीवो का है, ये भी तैयार कर रहे हैं। और बाकी 2-3 हिच और पड़े हैं, वो भी तैयार होंगे। सभी जीवो के हैं, 225, 305 इस तरीके के। मगर इसका बहुत सुंदर जुगाड़ करा, बार बार उखड़ जाता था।